बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत के साथ होंगे। नाजरीन, आज मैं आपको खांसी के 5 बेहतरीन और आसान इलाज बताती हूँ और बलगम के भी साथ में। अदरक का आप अरक निकाल लें और इसे शहद में मिलाकर बच्चों को दें। इंशाअल्लाह ताला खांसी का जल्द खात्मा हो जाएगा। और नाजरीन, उबले हुए अंडे की जर्दी लें और इसे शहद में मिलाकर खा लें। इस अमल से सख्त खांसी से भी शफा मिल जाएगी। और नाजरीन, हाई ब्लड प्रेशर के मरीज डॉक्टर के मशवरे से इसका इस्तेमाल करें। और नाजरीन, अगर आपको ब्लड प्रेशर नहीं है तो आप 4 ग्राम अरके गाओ ज़बान लें, इसमें चीनी मिलाकर पी लें। पुरानी से पुरानी खांसी से निजात मिल जाएगी। और मतलब जो दूसरा नुस्खा मैं आपको बता रही हूँ खांसी का इलाज है वो ये है कि आप मुनक्का ले लें और इसमें दुगनी मिकदार में चीनी और मगज बादाम लेकर इन्हें बारीक पीस लें। 4 मगज जो होते हैं वो आप बादाम ये लें और इसको बारीक पीस लें और सुबह शाम 6 ग्राम खाते रहें। हर किस्म की खांसी ख़त्म हो जाती है नाजरीन। और इसके अलावा 20 ग्राम गंदम को पानी में जोश दें। गंदम, वही गंदम जो जिससे आटा पिसता है वो वाली गंदम आप लें और इसको पानी में जोश दें। और इस पानी को छान कर इसमें 1 ग्राम नमक मिला लें और इसे पीने से खांसी का खात्मा हो जाता है। ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है खांसी के इलाज के लिए। और उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आज आपको ये खांसी के इलाज के जो मैंने नुस्खे बताए हैं ज़रूर समझ आ गए होंगे, पसंद आए होंगे। उम्मीद करती हूँ कि जब भी आपको खांसी होगी तो आप इससे ज़रूर इलाज करेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और वो भी आपकी पसंद की वीडियो के साथ।